हेलो दोस्तों, वेलकम टू किसान मशीन। स्वागत है आपका फिर से एक नए वीडियो में आपके अपने चैनल किसान मशीन में। GX35 होंडा ब्रश कटर, मॉडल नंबर है UAMK435T। कस्टमर ने बताया मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। सबसे पहले हम पेट्रोल चेक करेंगे। पेट्रोल टैंक में पेट्रोल भरा हुआ है। ब्रश कटर स्टार्ट करने से पहले हम प्राइम बल्ब को प्रेस करेंगे। कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब को आप इस तरह से प्रेस कर लीजिए। चलिए इंजन ऑयल चेक कर लेते हैं। अगर इंजन ऑयल नहीं रहेगा तो मशीन का रिंग, पिस्टन और सिलेंडर सब कुछ डैमेज हो जाएगा। इंजन सीज हो सकता है। चेक करना है आपको, मोबिल होना चाहिए। इंजन में चेक कर लीजिए, ऑयल होना चाहिए। देखिए ऑयल भरा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं ऑयल भरा हुआ है। आपके मशीन में भी ऑयल होना चाहिए। अगर आपका ब्रश कटर मशीन में ऑयल नहीं है, इंजन ऑयल नहीं है, तो डैमेज हो सकता है रिंग, पिस्टन और सिलेंडर। चेक करना पड़ेगा। स्विच ऊपर में ऑफ होता है, नीचे में ऑन होता है। स्विच अभी ऑन है, स्विच को हम ऑन कर लेते हैं। देखिए स्विच ऑन है। देखिए बहुत लोग गलती क्या करते हैं ना, मशीन को चौक में चलाते हैं। चौक में चलाते हैं और कार्बोरेटर डैमेज हो जाता है। चौक में आपको नहीं चलाना है। यह है एयर फिल्टर। आइए चौक लीवर के बारे में जानना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। अभी चौक लीवर ऊपर है, मशीन चौक में है, हॉल बंद है। जैसा कि आप देख सकते हैं चौक लीवर को हम नीचे करके चलाएंगे। जब भी मशीन चालू करके चलाएंगे चौक लीवर नीचे रहेगा। जब आपका मशीन स्टार्ट ना हो तब आप चौक का इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आपको चौक से हटाना है। चौक में मशीन नहीं चलाना है। देखा आपने रिकॉइल स्टार्टर खींचने पर कैसा साउंड आ रहा है। रिकॉइल स्टार्टर खींचने पर साउंड आ रहा है और कंप्रेसर बिल्कुल भी नहीं है मशीन में। हम सबसे पहले चेक करेंगे रिकॉइल स्टार्टर। रिकॉइल स्टार्टर में 3 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है। हम तीनों एलेंकी बोल्ट को खोलेंगे और सबसे पहले रिकॉइल स्टार्टर को चेक करेंगे। रिकॉइल स्टार्टर भी डैमेज होता है दोस्तों, चेक करना पड़ेगा। डैमेज हो सकता है, बिना चेक किए कुछ पता नहीं चलता दोस्तों, चेक करना ही पड़ेगा। देखिए आपके जानकारी के लिए मैं आपको बता देता हूं, अगर आपका ब्रश कटर स्टार्ट नहीं हो रहा है तो सबसे पहले आप चेक कीजिए इंजन ऑयल। इंजन ऑयल होना चाहिए, अगर नहीं है तो डालिए। पुराना इंजन ऑयल को निकालिए और नया इंजन ऑयल डालिए। इंजन ऑयल आपको कितना डालना है? 100 ml, 100 ml इंजन ऑयल डालिए दोस्तों। न्यू इंजन ऑयल डालने के बाद भी आपका मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आपको चेक करना चाहिए स्पार्क प्लग में करंट। स्पार्क प्लग में करंट आएगा तभी मशीन स्टार्ट होगा। चेक कर लीजिए। देखा दोस्तों आपने, रिकॉइल स्टार्टर बिल्कुल सही है, अच्छी तरह से वर्क कर रहा है। दोस्तों क्या आपके मशीन में भी इस तरह का प्रॉब्लम आ रहा है? रिकॉइल स्टार्टर खींचने पर बिल्कुल फ्री आ रहा है, रिकॉइल स्टार्टर खींचने पर ताकत नहीं लगता है। आपको चेक करना चाहिए, कुछ भी डैमेज हो सकता है। कैम व्हील, टाइमिंग बेल्ट, रिंग, पिस्टन और सिलेंडर एंड बल्ब एंड ऑयल सील, कुछ भी डैमेज हो सकता है। चेक करना पड़ेगा। चलिए चेक करते हैं इंजन खोलकर। तो आप भी रेडी हो जाइए। देखिए मैं किस तरह से इंजन को ओपन कर रहा हूं। आप भी इसी तरह से इंजन को ओपन कीजिए और चेक कीजिए आपके मशीन में क्या डैमेज है। आप घबराइए नहीं, खोलकर चेक कीजिए क्या खराब है। मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा स्पेयर पार्ट्स। जो भी पार्ट्स आपके मशीन का डैमेज है, ख़राब है, उसका फ़ोटो खींचकर आप मेरे को व्हाट्सअप कीजिए। मैं आपको आपके घर पे भेजूंगा स्पेयर पार्ट्स कुरियर द्वारा। अभी कॉल कीजिए और ऑर्डर कीजिए। इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको हमारा व्हाट्सअप नंबर मिल जाएगा। आप चाहें तो मुझे मैसेज कर सकते हैं या कॉल भी कर सकते हैं। अभी अभी आपने देखा मैंने क्लच असेंबली को खोला है। क्लच असेंबली में 4 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ था 5 mm का। 5 mm एलेंकी लेकर आप चारों बोल्ट को खोलकर बाहर निकालिएगा, क्लच असेंबली बाहर आ जाएगा। चलिए मैं आपको एक बार फिर से बता देता हूँ। देखिए अगर आपका ब्रश कटर मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है, आपको चेक करना है स्पार्क प्लग में करंट आना चाहिए। कार्बोरेटर में लगा हुआ प्राइम बल्ब चेक कर लीजिए, फटा हुआ है तो चेंज कीजिए। कार्बोरेटर का प्राइम बल्ब में पेट्रोल आना चाहिए। जब आप कार्बोरेटर का प्राइम बल्ब प्रेस करेंगे तो चेक कीजिएगा, प्राइम बल्ब फटा हुआ नहीं होना चाहिए। फटा हुआ है तो चेंज कीजिए। अगर आपका ब्रश कटर मशीन का स्पार्क प्लग में करंट नहीं आ रहा है तो आप स्पार्क प्लग को चेंज करके देखिए, एक न्यू स्पार्क प्लग लगा कर देखिए। न्यू स्पार्क प्लग लगाने के बाद भी करंट नहीं आ रहा है तो आपको डायरेक्ट चेक करना चाहिए वायर से। इग्निशन कॉइल का जो वायर है उससे आप करंट चेक कीजिए। इग्निशन कॉइल का जो वायर है उसमें करंट आना चाहिए। इग्निशन कॉइल से भी करंट नहीं आ रहा है तो आप चेंज करके देखिए इग्निशन कॉइल। फ्लाई व्हील भी डैमेज हो सकता है, चेक कर लीजिएगा। और अगर आपका ब्रश कटर स्टार्ट हो रहा है, स्टार्ट होकर बंद हो जाता है,
स्टार्ट करते ही रेस हो जाता है, मशीन स्टार्ट होकर बंद हो जाता है। आपको चेक करना चाहिए। फ्यूल फिल्टर चेक कीजिए। पेट्रोल टैंक के अंदर एक फ्यूल फिल्टर है, फ्यूल फिल्टर को आप क्लीन कीजिए। पेट्रोल टैंक के अंदर एक फ्यूल फिल्टर है जो पाइप में कनेक्ट रहता है, उस फ्यूल फिल्टर को आप क्लीन कीजिए या चेंज कीजिए। आपने फ्यूल फिल्टर को क्लीन कर दिया, चेंज करके देख लिया, प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हो रहा है, आपको क्लीन करना चाहिए कार्बोरेटर। कार्बोरेटर को खोलकर वॉश कीजिए, अच्छी तरह से क्लीन कीजिए कार्बोरेटर खोलकर। कार्बोरेटर को किस तरह से वॉश करना है, कैसे खोलना है, कैसे फिट करना है, इस पर मैंने ऑलरेडी वीडियो बनाया है, आप वीडियो को देखिए और कार्बोरेटर को खोलकर क्लीन कीजिए, क्लीन करके लगाइए। बहुत बार ऐसा होता है कि कार्बोरेटर में प्रॉब्लम आता है। प्रॉब्लम क्या आता है? कार्बोरेटर में कचरा आ जाता है, डस्ट आ जाता है, इसके कारण से मशीन स्टार्ट नहीं होता है, कभी कभी स्टार्ट होकर बंद हो जाता है। डस्ट को क्लीन करके लगाइए, प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा। आपने स्पार्क प्लग में करंट चेक कर लिया, स्पार्क प्लग में करंट आ रहा है, फ्यूल फिल्टर बिल्कुल क्लीन है। आपने फ्यूल फिल्टर को चेंज करके देख लिया, न्यू फ्यूल फिल्टर लगा कर देख लिया। कार्बोरेटर भी आपने क्लीन करके देख लिया या चेंज करके देख लिया, न्यू कार्बोरेटर लगाकर भी देख लिया, मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। अब आपको इंजन खोलकर चेक करना चाहिए। कैम व्हील, टाइमिंग बेल्ट, रिंग, पिस्टन और सिलेंडर एंड बल्ब एंड ऑयल सील, इनमें से कुछ भी डैमेज हो सकता है। चेक कीजिए ना, जब मैं बताता हूँ जिस तरह से खोलकर चेक करने के लिए उस तरह से चेक कीजिए। मेरे को भी अभी मालूम नहीं है क्या ख़राब है नहीं है, जब मैं खोलकर चेक करूँगा तब पता चलेगा क्या ख़राब है। फ्लाई व्हील को पहले आप लॉक कर लीजिए। देखिए मैंने फ्लाई व्हील को लॉक कर लिया है। 17 नंबर रिंग रेंच लेकर आप बोल्ट को बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। 17 नंबर का आपको रिंग रेंच लेना है, क्लच का 2 बोल्ट, 17 नंबर रिंग रेंच, गोटी हैंडल खोल सकते हैं। बोल्ट जब रेंच से ना खुले तब हम हैमर का इस्तेमाल करेंगे। हैमर से बोल्ट को ढीला करेंगे, उसके बाद हम बहुत ही आसानी से बोल्ट को खोलेंगे, खुल जाएगा। बोल्ट बहुत ही ज़्यादा टाइट है, नहीं खुल रहा है, तब आप बोल्ट में ठोककर बोल्ट को ढीला कर सकते हैं। हैमर लेकर बोल्ट को ठोकेंगे तो बोल्ट लूज़ हो जाएगा, ढीला हो जाएगा। उसके बाद आप 17 नंबर का रिंग रेंच या गोटी हैंडल से बहुत ही आसानी से बोल्ट को खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। क्लच को ध्यान से देखिए, अगर क्लच का स्प्रिंग लूज़ रहेगा, डैमेज रहेगा तो मशीन स्टार्ट करते ही अचानक से रेस हो जाएगा। मशीन स्टार्ट करते ही ब्लेड घूमने लगेगा। वाशर लगा हुआ है, क्लच का जब बोल्ट खोलिएगा तो चेक कीजिएगा, वाशर लगा हुआ होना चाहिए। देखिए पतला वाला वाशर लगा हुआ है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं दोनों बोल्ट में पतला वाशर लगा हुआ है, चेक कर लीजिएगा। क्लच या क्लच का स्प्रिंग लूज़ रहेगा, डैमेज रहेगा, मशीन स्टार्ट करते ही रेस हो जाएगा, ब्लेड घूमने लगेगा। मशीन स्टार्ट करते ही ब्लेड अचानक से घूमने लगेगा। देखिए क्लच अभी ठीक है, देख रहे हैं क्लच अभी ठीक है, यह मशीन का क्लच बिल्कुल सही है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं। आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए, घिसा हुआ है, डैमेज है तो चेंज कीजिए और एक नया क्लच लगाइए। क्लच का यह मोटा वाला वाशर है, ये देखिए एक यहाँ लगेगा और दूसरा यहाँ लगेगा। यह पहले फ्लाई व्हील में लगेगा इस तरह से, उसके बाद आपको क्लच का बोल्ट लगाना है। 4 वाशर होता है, 2 मोटा और 2 पतला। अभी आपको एलेंकी बाहर नहीं निकालना है, अभी फ्लाई व्हील में लॉक करके रखना है। इस नट को खोलना है, फ्लाई व्हील में लगा हुआ नट को आपको खोलना है। देखिए 12 नंबर का यह गोटी है, 12 नंबर का गोटी हैंडल लेकर आप नट को बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। फ्लाई व्हील को लॉक कर लीजिए, हैमर की मदद से आप बहुत ही आसानी से नट को खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। नट खोलना बहुत ही आसान है। नट अभी आपको पूरा खोलकर बाहर नहीं निकालना है, नट को आप सिर्फ लूज़ कीजिए। थोड़ा लूज़ करने के बाद आपको चेक करना है। नट एंड क्रैंक शाफ्ट लेवल में है, लेवल देख लीजिएगा, बराबर में होना चाहिए। फ्लाई व्हील को खोलकर बाहर निकालने से पहले हमें खोलना होगा फैन कवर। फैन कवर में 3 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है, बोल्ट नहीं खुल रहा है तब आप बोल्ट को इस तरह से लूज़ कर सकते हैं। देखिए रॉड और हैमर लेकर आप हल्का हल्का ठोकिए, बोल्ट जो है वो लूज़ हो जाएगा। बोल्ट को आप बहुत ही आसानी से खोल सकते हैं। 3 एलेंकी बोल्ट लगा हुआ है फैन कवर में। 4 mm एलेंकी लेकर आप तीनों बोल्ट को खोल दीजिए, फैन कवर बाहर आ जाएगा। अगर देखिए बोल्ट नहीं खुल रहा है तब आप बोल्ट को लूज़ कीजिए, इस तरह से हैमर लेकर ठोकिए। बोल्ट में इस तरह से ठोकेंगे तो बोल्ट जो है वो लूज़ हो जाएगा। उसके बाद आप बहुत ही आसानी से बोल्ट को खोल सकते हैं एलेंकी की मदद से। एलेंकी आपका सही होना चाहिए। आप तपाड़िया का एलेंकी इस्तेमाल कीजिए, मैं भी यूज़ करता हूँ तपाड़िया का एलेंकी, बहुत ही अच्छा रहता है। तपाड़िया का एलेंकी की मदद से आप बोल्ट को बहुत ही आसानी से खोलकर बाहर निकाल सकते हैं। देखिए और सीखते रहिए। देखिए मैं फ्लाई व्हील को किस तरह से बाहर निकालूंगा। फ्लाई व्हील को खोलकर बाहर निकालना बहुत ही आसान है,
आप वीडियो पूरा एंड तक नहीं देखते हो। अगर आप वीडियो पूरा एंड तक देखोगे ना तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत डिटेल में जानकारी मिलेगा। आप वीडियो को पूरा एंड तक देखिए तो आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। देखिए एक बेना या रॉड ले लीजिए आप, रॉड या बेना लेकर इस तरह से और हैमर से ऊपर से ठोकिएगा ना, फ्लाई व्हील ढीला हो जाएगा, फ्लाई व्हील लूज़ हो जाएगा। तब आप नट को खोलकर बाहर निकालिए, फ्लाई व्हील बाहर आ जाएगा। यह वीडियो आपको पसंद आ रहा है, वीडियो से आपको कुछ भी सीखने को मिल रहा है, वीडियो से हेल्प हो रहा है, वीडियो को लाइक कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करके रख लीजिए, क्योंकि इसी तरह का वीडियो मैं अपने किसान मशीन यूट्यूब चैनल पर अपलोड करता रहता हूँ। अभी सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करके नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिए, ताकि मैं जब भी कोई न्यू वीडियो अपलोड करूँ आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। देखिए मैं इंजन ऑयल निकाल रहा हूँ। क्रैंक केस खोलने से पहले आपको इंजन ऑयल बाहर निकालना है। सभी इंजन ऑयल को आप बाहर निकाल लीजिए, उसके बाद आपको खोलना है क्रैंक केस। क्या आपका मशीन से ऑयल बाहर आ रहा है, इंजन से ऑयल बाहर आ रहा है? देखिए अगर इंजन ऑयल लीकेज हो रहा है, इंजन का ऑयल बाहर आ रहा है, तो आपको चेक करना चाहिए ऑयल पाइप। देखिए मैं ऑयल पाइप का लॉक खोल रहा हूँ। ऑयल पाइप को खोलकर बाहर निकालने के बाद आपको चेक करना है, यह ऑयल पाइप कटा हुआ, फटा हुआ, टूटा हुआ, डैमेज रहेगा तो ऑयल बाहर आएगा। चेक कर लीजिए, ऑयल पाइप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए दोस्तों। देखिए दोस्तों सिलेंडर फटा हुआ है, ये देखिए सिलेंडर फटा हुआ है दोस्तों, ध्यान से देखिए सिलेंडर फटा हुआ है। कंप्रेसर लीक हो रहा था ना, रिकॉइल स्टार्टर बिल्कुल फ्री आ रहा था। चलिए अभी हम और भी चीज़ चेक करेंगे, और भी स्पेयर पार्ट्स को हम बारीकी से चेक करेंगे, और भी इंजन के अंदर कुछ भी डैमेज हो सकता है। अभी मेरे को चेक करना होगा, वीडियो में बने रहें और देखते रहें, कुछ भी डैमेज हो सकता है। यह वीडियो को आप स्किप करने का गलती ना करें, वीडियो को पूरा एंड तक देखें। यह वीडियो में आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा, बहुत डिटेल जानकारी मिलेगा, बहुत ही बारीकी जानकारी मिलेगा आपको दोस्तों। आप मेरे को वीडियो को नीचे कमेंट करते हो ना, व्हाट्सएप पर कमेंट करते हो, कभी कभी आप मेरे को कॉल करते हो और बोलते हो मैंने स्पार्क प्लग को चेंज कर दिया, कार्बोरेटर को चेंज कर दिया, फ्यूल फिल्टर, फ्यूल पाइप सभी को चेंज कर दिया, फिर भी हमारा मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है। इसलिए मैं आपको बार बार बोलता हूं ना कि पहले आप वीडियो को पूरा एंड तक देख लीजिए, आपको खुद ही पता चल जाएगा आपके मशीन में क्या ख़राब है, क्या डैमेज है। स्पार्क प्लग, कार्बोरेटर, फ्यूल पाइप, फ्यूल फिल्टर ये सब चेंज करने के बाद भी अगर आपका मशीन स्टार्ट नहीं हो रहा है तो आपको चेक करना चाहिए इंजन खोलकर। रिंग, पिस्टन, सिलेंडर एंड बल्ब और भी आपको पार्ट्स चेक करना है, जैसे कि इंजन ऑयल सील। इंजन का ऑयल सील लीकेज रहेगा, मशीन स्टार्ट नहीं होगा या स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा। और भी स्पेयर पार्ट्स मैं आपको बता दूं, चलिए मैं आपको बता देता हूं। और भी आपको पार्ट्स चेक करना है, कैम व्हील या टाइमिंग बेल्ट, इनमें से कुछ भी डैमेज रहेगा, टूटा हुआ रहेगा, मशीन स्टार्ट नहीं होगा या स्टार्ट होकर बंद हो जाएगा, साउंड बहुत ही ज़्यादा आएगा इंजन से। ये देखिए टॉप कवर में लगा हुआ ओरिंग बिल्कुल सही है, आप अपने मशीन का चेक कर लीजिए, कटा हुआ है तो चेंज कीजिए। देखिए मैं टाइमिंग बेल्ट को खोल रहा हूँ, टाइमिंग बेल्ट को कैम व्हील से उतार रहा हूँ। देखिए कैम व्हील से मैंने टाइमिंग बेल्ट को उतार दिया है। अभी मैं कैम व्हील को बाहर निकालूंगा, इसके लिए एक पिन बाहर निकालना पड़ता है। पहले हम स्पार्क प्लग को खोलकर बाहर निकालेंगे, उसके बाद पिन को बाहर निकालेंगे तो कैम व्हील बाहर आ जाएगा। स्पार्क प्लग को बहुत ही आसानी से आप खोलकर बाहर निकाल सकते हैं प्लग रेंच की मदद से। देखिए यह है स्पार्क प्लग, जैसा कि आप देख सकते हैं यह स्पार्क प्लग है, NGK कंपनी का यह स्पार्क प्लग है। यह स्पार्क प्लग बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है, जैसा कि आप देख सकते हैं। कैम व्हील में पिन लगा हुआ रहता है, पिन को आप इस तरह से निकाल सकते हैं, पिन बहुत ही आसानी से बाहर निकाल सकते हैं आप। पिन को बाहर निकालिएगा तो कैम व्हील बाहर आ जाएगा। बाहर निकालने के बाद आपको चेक करना है कैम व्हील, कैम व्हील को आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। देखिए पिन प्लस की मदद से बहुत ही आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। अब आपको चेक करना है कैम व्हील। देखिए यहाँ पर आप ध्यान से देखिए, मैं आपको दिखा रहा हूँ, कैम व्हील डैमेज हो गया। ये देखिए कैम व्हील डैमेज हो गया है, टूट गया है, कैम व्हील वर्क नहीं कर रहा है। आप अपने मशीन का अच्छी तरह से चेक कर लीजिए, दाता भी चेक कर लीजिए। कैम व्हील का जो दाता दिख रहा है जिसमें टाइमिंग बेल्ट लगता है, उसे भी आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिए। टूटा हुआ है, डैमेज है तो चेंज कीजिए, एक नया कैम व्हील लगाइए। क्रैंक केस का सभी बोल्ट खोलने के बाद आप इंजन को कुछ इस तरह से बाहर निकाल सकते हैं। देखिए क्रैंक केस बाहर आ गया है। अब आपको क्रैंक शाफ्ट को बाहर खींचना है, जिसमें पिस्टन लगा हुआ रहता है। क्रैंक शाफ्ट को आराम से खींचकर बाहर निकालिए, पिस्टन लगा हुआ रहता है, पिस्टन भी बाहर आ जाएगा। इस तरह से आप क्रैंक शाफ्ट को आराम से खींचकर बाहर निकालिए, पिस्टन और बेल्ट बाहर आ जाएगा। देखिए पिस्टन बाहर आ गया है। पिस्टन, रिंग और सिलेंडर यह सभी को आपको बारीकी से चेक करना है, मैं आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ध्यान से, देखिए पिस्टन पूरी तरह से सही है, पिस्टन बिल्कुल सही है, जैसा कि आप देख पा रही है। देखिए
दोनों तरफ से पिस्टन बिल्कुल सही है, घिसा हुआ नहीं है। ऊपर में हल्का कार्बन लगा हुआ, थोड़ा कार्बन लगा हुआ है, या कार्बन को हम क्लीन करेंगे। रिंग देख लीजिए, रिंग अगर घिसा हुआ रहेगा तो कंप्रेसर नहीं बताएगा दोस्तों। रिंग या घिसा हुआ है, फ्री तो है बट घिसा हुआ है, रिंग दब गया है, रिंग को हम चेंज करेंगे। पिस्टन बिल्कुल सही है, रिंग हल्का घिस गया है, दब गया है, तो रिंग को हम चेंज करेंगे। और देखिए अभी आपको मैं सिलेंडर दिखा रहा हूँ, सिलेंडर को ध्यान से देखिए, जहाँ पर रिंग लगता है पिस्टन, वो सिलेंडर को ध्यान से देखिए। देखिए सिलेंडर भी बिल्कुल सही है, कहीं पर भी स्क्रैच डैमेज नहीं लग रहा है। देखने में देख पा रहे हैं आप, देखिए स्क्रैच डैमेज नहीं है, सिलेंडर बिल्कुल सही है। जहाँ पर रिंग लगता है सिलेंडर बिल्कुल सही बता रहा है। देखिए इनलेट एंड आउटलेट बल्ब को चेक कर लीजिएगा। बल्ब को बाहर निकालने के बाद चेक करना पड़ता है डैमेज है या नहीं। देखिए दोनों बल्ब को आप देख पा रहे हैं, इनलेट बल्ब डैमेज लग रहा है, लीकेज लग रहा है, निकाल कर देखना पड़ेगा। बल्ब का स्प्रिंग आप निकाल लीजिए, इस तरह से प्रेस करेंगे स्प्रिंग बाहर आ जाएगा, स्प्रिंग निकल जाएगा। उसके बाद आप बल्ब को बहुत ही आसानी से बाहर निकाल सकते हैं। बल्ब निकालना बहुत ही आसान है। देखिए स्प्रिंग निकल गया है, जैसा कि आपको मालूम होना चाहिए। इनलेट बल्ब में एक बल्ब सीट लगा हुआ रहता है, देखिए बल्ब सीट है दोस्तों, ये देखिए, ये ध्यान से देखिए। जब आपको लगाइएगा तो आप ध्यान से देख कर लगाइएगा, यह बल्ब सीट है, इसे आप अच्छी तरह से चेक कर लीजिएगा, डैमेज नहीं होना चाहिए। प्रेस करके बहुत ही आसानी से स्प्रिंग को बाहर निकाल सकते हैं। कि अगर बल्ब डैमेज रहेगा, घिसा हुआ रहेगा, अगर थोड़ा रहेगा तो ग्राइंडिंग करने से हो जाएगा, अगर ज़्यादा रहेगा तो आपको चेंज करना होगा, नया बल्ब लगाना होगा। यह दोनों बल्ब को आप ध्यान से देखिए दोस्तों, बल्ब को ध्यान से देखिए। बल्ब हल्का घिसा हुआ है, बहुत ही ज़्यादा डैमेज नहीं हुआ है। यह ग्राइंडिंग करने से चलेगा। ग्राइंडिंग किस तरह से करना है इस पर मैंने वीडियो बनाया है, वीडियो को देखकर आप बहुत ही आसानी से बल्ब को ग्राइंडिंग कर सकते हैं। ग्राइंडिंग करना बहुत ही आसान है। आप कमेंट कीजिए, मैं आपको आपके घर पे भेज देता हूँ बल्ब पेस्ट, बल्ब ग्राइंडिंग पेस्ट।